ये आदमी 100 पटाखों को एक कागज में रखकर बांध देता है और फिर वो उसे जमीन में मारता है, जिससे एक धमाका हुआ। ऐसा करने से उस आदमी को मजा आया, इसलिए अब वो कार्डबोर्ड से एक रॉकेट बनाता है और फिर उसके अंदर बहुत सारा ग्लिटर और गन पाउडर को डालकर उसे ग्लू से अच्छे से चिपका कर बंद कर देता है। अब उस आदमी ने फ्री में दिवाली के रॉकेट को बना लिया। अब वो आदमी उस रॉकेट को घर के बाहर ले जाकर जला देता है। तभी रॉकेट हवा में जाकर गोल गोल घूमने लगा और फिर फट गया। उस आदमी को इससे और मजा आया, इसलिए वो अगली बार एक और रॉकेट को बनाता है, पर इस बार वो उसके अंदर एक हैंड ग्रेनेड को डाल देता है और जैसे वो उस रॉकेट को जलाता है, वो रॉकेट पड़ोसी के घर में जाकर फट जाता है। अब वो आदमी एक आखिरी रॉकेट को बनाता है, पर ये वाला स्टील का था और इसके अंदर उसने एक फोटो, कुछ अजीब लिक्विड और बहुत सारी चीजें डाल दी और जैसे ही वो रॉकेट को जलाता है, वो रॉकेट आसमान में जाकर तेज चमकने लगता है।